No, क्यों? I can cut. मेरी सीजर बहुत अरे मम्मा देख रही हो? तो अबे छोड़ दो, पर्स वर्स या चले या जाओ। या I do No, you cannot cut. Wait, Aradhya, don't be desperate. Don't be like, like, yeah okay, thank you. This is the sushi. अच्छा आराम से आराम से अच्छा से ये मैंने आराम से। आरफ क्या कर रहे हो? Only 4. पापा हम एक एक सबको बांटेंगे ना, हम एक एक खाएंगे ना। हाँ दे दे, एक पापा, एक भैया, एक मैं और एक मम्मी। मैं भी ये खाऊंगी। हाँ ठीक है। मैं भी खाऊंगी। चॉपस्टिक आई चॉपस्टिक। हाँ चॉपस्टिक। चॉपस्टिक ये जापानीज डिश है ना। मेरे वाले चॉपस्टिक का है। एक ही थी और वो मेरे एक नहीं थी, 2 थी। नहीं, एक मैंने ले ली। मैंने खड़ी हो। मैं खोलती हूँ। खोलो। पापा 2 थी, ऐसे हो ही नहीं सकता। देखो सोया सॉस। आराम सुशी से। सोया सॉस। उसमें ऐड ऐसे कोई नहीं खाएगा। अगली बार उसमें इंस्ट्रक्शंस में ऐड कर। यो पे अप ये नीचे गिर गया। सब बैठ कर दिया तुमने? खोल दो। क्या है? अरे वो है लहसुन। है लहसुन। अजीब सी स्मेल आ रही है मेरे तो इसमें। लहसुन अरे मीट नहीं है, मैं खा लेता हूँ, नहीं खा लेता। मैं पकड़ना भी आती है क्या? मैं बता रहा था ना अजय देवगन की मेरी बेटी तो माय डॉटर इज। उसने पूछा कि तुम बच्चे जैसे वो बंगालन है काजल और वो पंजाबी है, तो बोले बच्चे क्या खाते? बोले वो कुछ नहीं खाते, वो मेरी बेटी तो जापानीज में ही है। वो तो पूरी जापानीज है और सुशी खाती है। मुझे लगा नोएडा में कोई नहीं खाता होगा यार, कम से खाते कम 50 रेस्टोरेंट है सुशी के। हाँ तभी तो ये सुशी आसानी से आ गई। आसानी से तो पापा नहीं है, मेरे मैंने लिए कुछ 2-4 मंगवा कहते दो। वो इधर उधर के वो लगाए। मेरे लिए भी कुछ मंगवा दो। क्या खाओगी? दूध पियो चल के। मुझे भी तो खिला थोड़ा सा। अब मैं ये खाऊं। 4 है, एक सुशी को खाने में 2 घंटे लगते हैं, तो पूरे चारों को कितने लहसुन खाए? खा मैं थप्पड़ मार दूंगा रात दिया। ये तो मुझे पकौड़ों की तरह दिखते हम हैं। वो भी ना सकते थे पकड़। ये वैसे ही स्मेल आ रही है ना, वैसे जैसे वहाँ पे। अरे वहाँ पे नहीं आ रही थी जब हम वही अपने ब्रेकफास्ट में हांगकांग में। ऐसा तो नहीं है कि हांगकांग से है। अबे यार एक ने जोमेटो पे केस कर दिया, उसने कहा कि टुंडे कबाब भी मंगाया था, उसने कहा आधे घंटे में आया। दौड़ शीट खा ली मामा ने। अरे यार मामा ने दौड़ शीट खा ली। इन्होंने अंदर लगा रखी है दौड़ शीट। देखो ये दौड़ शीट है, ये दौड़ शीट है, ये देखो ना, ये दौड़ शीट है। कौन से? पत्ता, ये पत्ता दौड़ शीट है। ये नहीं, ये जो लगा है दौड़ शीट खाई जाती है। कौन सी? ये हाँ ये जो लगी है, ये पत्ता नहीं, मजाक ये। हो रहा है बेटा, पागल हो गया है? अरे पापा भी आपने खाई थी दौड़ शीट, अभी मैंने अपने मुंह में देखी थी। ये हाँ ये जो, ये नहीं, ये तो पत्ता है, ये तो सिंपल पत्ता है। दौड़ शीट होती है जो खाने की, जापानीज। चलो मैं खा के देखता चलो मैं हूँ। और खाने दो। पापा थैंक यू, आपने मेरे लिए सुशी मंगा दी।
मुझे थैंक यू मत बोलो, गुरुजी को पापा बोलो। मुझे कितने सालों से बनता सुशी खाने का, आज मेरी विश पूरी हो गई। आज तुम्हारी आत्मा ज्यादा ही तड़प रही थी। और आज ही हो गई। देखो आपने नॉरिशीट खा रहे थे, अभी नहीं खाई। क्या खा नॉरिशीट? ये हाँ ये बैक शीट नॉरिशीट है, ये अभी आपने खा ली। क्या कर रहा है, क्या कर रही है? ये देखो नॉरिशीट आप खा रहे हो। आपको अच्छी लग गई क्या? आप तो कहे थे कि है ही नहीं नॉरिशीट। अरे है पापा, भी देखी नहीं आपने? अच्छा है। गुलाल लेके क्या? गुरुजी को थैंक यू बोलो। हाँ मामा, बहुत मीठी है। ये सॉस डालो ना उसमें। हाँ, का है सॉस? सॉस का है? सॉस का है? वो लहसुन और वो तीखा उसी के लिए तो था। पता नहीं सो थोड़ा थोड़ा पीस खाओ। पापा। आपके लिए क्या कोरियन डिश मंगाऊं? के पॉप से